अच्छा सॉरी। और स्नाइपर रखने का और ठीक कनपट्टी के बाजू में ठोकने क्या कर रहा है काम पे ध्यान दे अपने लोग को भी बाजू से नहीं रखनी चाहिए टाइम पास कर रहा है मतलब काम पे ध्यान दे सीधा ये ऐसे ही और उतना ही ऊपर है इधर है उतना ऊपर है। चलो हमने वही एरिया पहले देखा था झाड़ दिख रहा है ना साइड से उधर ही पहले देखा अभी जो खड़े थे हम लोग सिक्किम की घाटियाँ। वो जो गाड़ी खड़ी है उसके ऊपर अब हाँ हेलो अभी तो वही जो नीचे चल रही है ना हेलो ऊपर उसी के साइड में जो सबसे नीचे वाला टिप्पर चल रहा है ना वही हाँ बस वो वाला पोर्शन सही है।